हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नोबल डॉक्टर एडवाइस। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं पुरानी से पुरानी खांसी को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो पुरानी से पुरानी खांसी को ठीक करने का सबसे अच्छा तरीका और सबसे अहम तरीका यह है कि आप एक अच्छे जनरल फिजिशियन के पास जाएं। वो डॉक्टर आपको एडवाइस करेंगे, कुछ ब्लड टेस्ट है वो करेंगे, चेस्ट एक्सरे करेंगे और उसके बाद एलर्जी का टेस्ट करेंगे। उसको एलर्जी प्रोफाइल कहते हैं। ये सब टेस्ट करके डॉक्टर डायग्नोस करेंगे कि आपको किस तरह का खांसी है। उस हिसाब से आपको मेडिसिन देंगे और ये मेडिसिन आप अच्छे से फॉलो करेंगे। फॉलो करने के बाद आपका जो ट्रीटमेंट श्योर 100% हो जाएगा और पुराने से पुरानी खांसी ठीक हो सकता है। थैंक यू।